देखो डुकी। ओह वाओ, डुकी का टॉय आ गया था। ओह वाओ डुकू। और ये देखो, ये घर में चूहा घुसा है। ये देखो, ये देखो, ये क्या है? माउस। पकड़ लो। ये लो, देख लो इन कैट्स को। ये तो चूहों को मारने के बजाय अंदर से जो है ना वो पैम्पर करके ले आएंगे। क्या हो भाई, आओ घुसो घर में। Why can't we attack these? तो ये देखो दीवा, ये कोई खाने की चीज नहीं है, ये चूहा है बहन। They like this ball more, है ना? Sound. They like this too. हाँ। Them each. चलो। यम्मी यम्मी फूड टाइम। हमारे लिए भी है, ये लो, ये लो, ये लो दीवा। चलो, वाह, लो भाई, ऐश हो गई भाई, ऐश, मजे हो गए, मजे हो गए। खाओ। डुकी ने खा लिया था। पहले डुकी, पहले से डुकू, आपने खाना खा लिए। वाह जी वाह। मजा आ गया, वाह। बड़ा एंजॉय कर रहा है खाने को। रेडी हो बेटा, चले? मुजीब आ जाए, हमजा रेसिपी बनाने लगे हैं। हमजा आपने ऑलरेडी शुरू कर दी है। रानी यहाँ पर वीडियो बनने लगी, पंखा बंद कर दे। रखना पड़ेगा। अच्छा ओके। सो वी आर ऑल सेट टू गो। टू बिगिन विद, हमजा ने ये आलूओं को काटना शुरू कर दिया। वाह जी वाह। They don't have to be like shaped like fries. They just have to be small. They have to be thin and small. Yeah, they can be squares too. तो ये तो 2 मिनट में गल जाएंगे बेटे। पाकिस्तान में जो है ना आलू बहुत जल्दी गल जाता है। जी. So we're not boiling them traditionally. You're supposed to boil the potatoes अच्छा। and then fry it. But we're going to cut it very small and we're going to put it on slow heat. Then we अच्छा। don't have to boil them at all. अच्छा, आप ये बताओ कि ये आप मतलब कहाँ की डिश है? यूक्रेन की, पाकिस्तान? ये हमजा की है। अच्छा, ये हम और It's but it uses garam masala and chili powder, so it's like Pakistani style. And if you have sesame oil, then it's really good. If you put 1 teaspoon of sesame oil at the end, then it tastes a little like Chinese. रानी, तेज छुरी वो कह रहा है कोई नहीं है, दो ना। रेड वाली छुरी दे दें यार। ये मुझे लगता है ये आलू नहीं, बकरा ज़िबा हो रहा है। ये तो चिकन बोनलेस लग रही है। आई थिंक ये है चिकन थाई, बोनलेस थाई। मुझे ये बस यही है और नहीं है। एक और भी है, एक और निकालो पैकेट। नहीं, ये काफी, ये पूरा नहीं आएगा। काफी आ जाएगा, नहीं आ जाएगा यार। ये बड़ा सूखा सूखा बनता है और ये हमें मज़ा नहीं आएगा। इस वक्त कैमरामैन के प्राइज अंजाम दे रही है मामा, और इनकरेजमेंट ये के प्राइज अंजाम दे रहे हैं मुजीब। मुझे 1 कप चाय दे दो साथ। ठीक है। ये बिल्कुल हमजा आपके लिए मैंने ब्रांड न्यू अपना जो है ना देज का, इसकी ओपनिंग कर दी है। ये इसको थोड़ा सा धो दें। तो ये हमारे पोटैटोज कट गए हैं और साथ ये अब कट रही है चिकन बोनलेस थाई। cutting them very small so they cook very fast. ये कोई ऑयल शॉयल डाला है हमजा ने? काफी ज्यादा ऑयल डाला है। 1 centimeter 1 inch. ओए होए, ये तो फ्राई होगा, ये तो फ्राई इतना होगा। ज्यादा ऑयल। लेकिन ये इतनी ऑयल वाली रेसिपी आपने इजाद कर ली। जी। ठीक। ऑयल जब अच्छा गर्म हुआ है तो ये किया है इसमें अंदर। ऑयल गर्म नहीं हुआ गाइस। हमजा कोई बात नहीं, इसके ऑयल मैंने इतना गर्म नहीं करना, लो हीट पे करूँगा। जब ऑयल गर्म हो जाएगा फिर मैं लो हीट पे कर दूंगा ताकि वो पूरा कुक हो जाए। और जब ये आलू आधे कुक हो जाए फिर चिकन डालूंगा। ठीक है। और फिर I'm going to make sure that the potatoes are crispy. They have to be very crispy. इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट नहीं डालेगा? I'm going to marinate the chicken and then when I put the chicken in it's all going to mix and at the end I'll put some sauce
and everything will mix and everything will be. तो इसका मतलब है कि अभी हम मैरिनेट करने लगे हैं ये चिकन। मतलब काफी से ज्यादा हो जाएगा। ये इससे कि पोटैटोज में कुछ भी नहीं डाला, अच्छा, सिर्फ चिकन मैरिनेट हो रहा है। ठीक। ओए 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 इतनी मिर्च। Most of it will drain into the oil and we'll drain the oil out at the end. बट ये बहुत ज्यादा हल्दी है। अच्छा वो की तरह गरम मसाला है इसमें? गरम मसाला ये है। रानी ये है? ये गरम मसाला है। गरम मसाला चाहिए। ओए इतना ज्यादा? जी। Most of it will drain back into the oil and we won't use the oil. अभी वो बताएगा। ये क्या है? ये दिस इज कोरिएंडर पाउडर। ये भी डाल सकते हैं। और ये क्यूमिन सीड पाउडर। So सब कुछ whatever you want you can add. अच्छा इसको फेंक दें। ठीक है। इसको उठा ही लो, इसकी जरूरत नहीं है। Then you have to mix it. अच्छा चलिए जी। The fun part. ये काफी ज्यादा मुझे मसालेदार इस दफा लग रहा है। हाँ, ऑयल बहुत मसाला हो जाएगा ऑयल में, फिर वो फ्राइज को भी लग जाएगा। ठीक है। और सॉल्ट भी काफी है। सही है सही है। कितनी देर रखना है मैरिनेट करके? 10 minutes, 20 minutes. बस? जी। ठीक। You can do it before. You can marinate the chicken before. You can do it up to 30 minutes, 1 hour. But then you shouldn't leave chicken out for more than 1 hour. ठीक है। Do you need lemon juice? Yeah, that would be nice. मैं देती हूँ। इसमें लेमन जूस भी डाल दें। ये तो मैंने तुक्का मारा है और हमजा ने खुद ही अपनी रेसिपी में शामिल कर ली है। Oh, you can just add whatever you want. That you stir the potatoes and make sure both sides are being cooked. And it's on the very low heat right now. ये एक ही है। लाओ। इसको cover भी कर लेते हैं. We're gonna put the cover on it so it makes sure it's cooked. ये एक मरियल सा कमजोर सा नींबू मिला है। लेकिन इसमें इसकी कमजोरी पे ना ये देखें इसमें से जूस कितना निकला है, बीज ज्यादा निकले हैं। डू यू नीड विनेगर? No. अच्छा ले जी। अब क्या करना है? अब हाथ धो ले। अब हाथ धो ले वरना रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। प्याज भी डाल सकते हैं अगर प्याज डालना है, हर्ब्स भी डाल सकते हैं। हाँ और कुछ भी जो भी दे सकते हम हैं। सब खुद ही बना रहे हो। नहीं अच्छा जी प्याज भी डाल सकते हैं किस स्टेज पे? आलू के साथ या जब चिकन डालेंगे उस वक्त भी डाल सकते तो वो डाल दो काटे हैं। नहीं ओनियन नहीं मुझे लगती है इतने काफी है। जी ले लो। यूजुअली मैं नहीं डालता ले अनियन। लो। मैं अनियन पाउडर आई यूज अनियन पाउडर एंड गार्लिक आई हैव पाउडर। अनियन पाउडर। Onion powder is better. ओके It brings a very good smell to the food. The onion powder. डू यू नीड oregano? Oregano? Yeah. Paprika? Yeah. No, not paprika. It's already spicy, but oregano. ये this is This oregano. is good. You can sprinkle this on top. We have to cinnamon powder. वो नहीं है onion powder नहीं है। अच्छा. Oregano leaves, any type of herbs, it's good with the potatoes. You can sprinkle this at the end. अच्छा ठीक है। मैं अनियन पाउडर ढूंढ रही हूँ। ये अनियन पाउडर मिल गया ये। Onion powder. देखते ना ये इन्होंने अलमारी इतनी साफ रखी हुई है रानी वगैरह ने कि मुझे एकदम से अनियन पाउडर मिल गया। अगर ये अलमारी साफ ना होती तो अनियन पाउडर ना मिलता। गुड वेरी नाइस थैंक यू यू वेलकम। जमी भी है onion powder. बिल्कुल। हमारा अनियन पाउडर जम गया कोई बात नहीं इट्स ओके। हमजा उसको स्क्रैच करके निकाल लेगा 1 चम्मच के बराबर। स्क्रैच करके निकाल। This is for good smell and good taste. या मजे का ये मेरी बाजी की चाय से आ गया। ये कैमरामैन नंबर 1 कैमरामैन नंबर 2 जो है वो चाय टी ब्रेक कर रहा है और हमजा ने इधर चम्मच लाना शुरू कर दिया है अम्मियों की तरह। आज हमारी अम्मी जो हमें डिनर देगी वो है हमजी। डू यू वांट टी? No. ये तो बहुत ज़्यादा है भूख मर जाएगी भूख।
केचप किधर है? कौन सी केचप? रानी तो कल हमने पिज्जा मंगवाया था, उसके साथ में छोटी छोटी केचप की थैलियाँ आई थी, दे दो ना, वो काम आएगी अभी। वही ना हमजा, आई हेल्प यू आउट, ये उठा ले। We'll take the potatoes. We'll see if they're soft in about 10 minutes. It's on low medium heat. हम आलूओं को देखेंगे कि जब ये लो हीट पे ये चल रहे हैं और जब ये आधे गल जाएंगे तो हम उसके अंदर चिकन डालेंगे। और मैं तर्जमा कर रही हूँ, इसलिए मैं तर्जमान हूँ इस वक्त। लाइक आई एम ट्रांसलेटिंग योर रेसिपी इन उर्दू। I like cooking, but I don't like cleaning. ठीक है, अच्छा। केचप ये एंड में डालेंगे और बहुत आवाज आएगी इससे जब केचप डालेंगे डायरेक्टली फ्राई। जब हम केचप डालेंगे तो वो कह रहा है कि शुर की आवाज आएगी और हमें और भूख लग जाएगी। हमजा अगर ये अच्छी ना बनी फिर? नहीं, फिर मुझे लग रहा है मसाले बहुत ज्यादा हैं। अच्छा हो गया, ज़्यादातर मसाले ऑयल में चले जाए हाँ जी। और फिर ऑयल ड्रेन करेंगे देख लेना। और फिर at the end you can even take a paper towel napkin and dab the oil, but then it doesn't look good. या It doesn't look good. ऑयल से ये जो थोड़ा उसकी लुक आती है ना, ग्लॉसी सी। Yeah, but when I do it, I just smother it with a paper towel. It looks like smushed mixture of chicken and potatoes, and then ओह माय I गॉड, eat it like once a week. पता नहीं, मैं हैरान हूँ कि तुम शेफ बने क्यों नहीं हैं? I don't know. You can like हाफ कुक हो गए। ओह वाओ, Let's see कि सॉफ्ट है या नहीं। थोड़े से सॉफ्ट है, आधे कुक हो गए। आधे कुक हो गए हैं और बाकी ये इसके अंदर ही मेरे ख्याल में हमजा डालने वाला है चिकन। Almost. चलो ठीक है हमजा, अरे एक मैं ट्राई करूँ। करो। काफी सॉफ्ट है। काफी सॉफ्ट है ना? तो ये गरम गरम ट्राई कैसे करोगे? हाँ, हाई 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 हाई, उई, आधा हो गया। अच्छा, अब चिकन डाल। फुल हो गया है। अभी क्रिस्पी नहीं हुआ मतलब। Also you don't have to take the क्या कहते हैं छिलके, you don't have to take the छिलके off the aloo. You don't have to take the peels off. It makes them more crispy and it makes them more fibers in them. There's a lot of potassium in the skin of the मतलब potato. हमजा का मतलब है कि यार छिलकों समेत आलू ज़्यादा अच्छे भी होते हैं और न्यूट्रिशियस भी होते हैं। तो ये गई जी हमारी चिकन मिसाओ, मतलब हमारा मसाला सारा चला गया, साथ थोड़ी सी चिकन भी लगी हुई है जो हाल किया हुआ है। ये बंद कर दो रानी जरा पंखा। So it's important कि chicken भी fry हो जाए थोड़ा सा, so mix it a lot. If I had a frying pan, I would flip it over now, but I don't. हमजा कह रहे हैं कि अगर फ्राई पैन होता तो मैं इसको एक फ्लिप करते तो ऑयल गिरता। नहीं, ऑयली चीज़ों को थोड़ी फ्लिप करना होता है। कर सकते हैं। अच्छा हमजा, इसकी तुम्हें आग तेज करनी पड़ेगी थोड़ा सा, बहुत थोड़ा। ये। तो ये देखें जी, कुछ ये वाली लुक हो गई है और ये है जी मसाले से भरपूर यमी यमी चिकन, बोनलेस थाइज, और इसके अंदर है आलू। और अभी ही आप आलू देख लें क्योंकि जिस तरह हमजा इसमें चम्मच हिला रहा है, आलू ने बहुत जल्दी मैश होकर गायब हो जाना है। चले लेट्स सी फिर क्या बनता है। ऑलमोस्ट हाँ जी The रेडी। chicken is done, but you can. I want the fries to the potatoes to be a little crispy. ठीक है, हमजा कह रहा है कि आलू थोड़े से क्रिस्प हो जाएं और चिकन डन है। और बेटे इसमें से ऑयल निकालूंगा with this thing. This is going to get very dirty. ऑलमोस्ट चिकन रेडी है। तो अभी आपको जैसे वो दुल्हन का शक्ल देखते हैं ना, ऐसे अभी ये हमजा इसका ढक्कन उठाने लगा है। चल जी, लेट्स सी द ब्राइड। ओह वाओ, क्या खुशबू आ रही है। ओह माय गॉड, अब ये ऑयल फालतू ड्रेन आउट करने लगे हमजा। हो रहा है? अच्छा, अब मैं कर लूँ? हो गया, देखो ऑलमोस्ट ऑन। हाँ, कर। अब ऑयल निकल गया। ये देखें, ऑयल इज गॉन। सारा ऑयल निकाल दिया है। ये ऑयल साइड पे हो गया। चिकन Yeah, I've tried it. It's good. It's not too overcooked and it's not undercooked. It's very crispy. It's very good. I'm going to Karachi tomorrow,
So if you're in Karachi, follow me on Instagram. It's hamza.chaudhary. So it's Hamza HAMZA dot Chaudhary CHOWDHRY. So if you're in Karachi, follow me. तो I'll be there for a few weeks. तो अभी हम ट्राई करते हैं कैसा है। जी आप ट्राई करें। आप लो बेटे, मैंने आप किया लो। था, आप पहले लो। हमने ट्राई किया, मुझे इट इज़ वेरी यमी। अब आप रह गए हैं मैं ट्राई करता तो हूँ। चलें जी। लो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कितनी मज़े की स्मेल आ रही है। वाकई और ये जो एक इसमें क्रिस्पीपन आया है ना, और ये मसालों का जो टेस्ट आया है, ओह यस, ओह अमेजिंग। चलें जी खा कर बताएं। मेरे तो सब्सक्राइबर्स जो हैं दे कांट फॉलो मी एनीवेयर। ना मैं फेसबुक पे हूँ ना मैं इंस्टाग्राम पे हूँ, दे कैन फॉलो मी ऑन दिस यूट्यूब। चलें मुजीब जल्दी जल्दी करें क्योंकि ओके। हाँ चिकन है। कैसा है? वाकई लवली है हमने। अच्छा चलो जी, इतनी मजेदार बीच में आलूओं का टेस्ट आ रहा है ना, आला आला। The best part of cooking is when people enjoy it. And when you fry chicken and potatoes, it's impossible. No. आपका मतलब ये है कि आपकी सारी मेहनत वसूल हो जाती है जब हर कोई पसंद कर रहा होता है। तो और क्रंची बने हैं, मतलब तेज आग कर देना एंड में, तो केचप के साथ जब वो रोस्ट होते हैं तो वो क्रंची हो जाता है। मजा आ रहा है, मैं जरूर दिल को चैन आ गया। आपको? मेरे पास पहली चीज है डैड जोक। अरेबियन स्वीट, और अभी मैं आपको खा के दिखाऊंगा। खोल के भी तो दिखा दें। यम्मी। मतलब इसमें ड्राई फ्रूट होता है और शहद। शहद